नमस्कार दोस्तों, कैट का 350 मशीन न्यू आ गया है और आप मेरे चैनल पे आइए, लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। और ऑपरेटर के लिए वैकेंसी चालू है। आप लोग मेरे को कॉल कर सकते हैं स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों, कैट का 350 मशीन न्यू आ गया है और आप मेरे चैनल पे आइए, लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। और ऑपरेटर के लिए वैकेंसी चालू है। आप लोग मेरे को कॉल कर सकते हैं स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे। धन्यवाद।